रामनाथ जी आपका फ़ोन भेज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। रामनाथ जी आप कहाँ पे बिज़ी हैं? किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी, कुछ शेयर करना है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। रामनाथ जी आप कहाँ पे बिज़ी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। बहुत ही ज़रूरी आपसे किसी को बात करना है, पर्सनल बातें करनी है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। रामनाथ जी प्लीज़ पिक अप द कॉल।